गुजारिश है कि हम खान माले रामवाड़ी से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरा नाम मिसर अहमद ठीकरी है। तो ये आप देख रहे हैं सामने जो स्लाइड आई है, बिल्कुल यहाँ पे मकान हमारे करीब है, हमारा खान माला। यहाँ पे हमारी कोई भी गुंजाइश रहने की नहीं है। अब हमारे माल मवेशी बच्चे सब कुछ यहीं, हम छोड़कर कहीं भी भाग नहीं सकते हैं। तो हमारी गवर्नमेंट सरकार से यही अपील है कि यहाँ पर हमें ख़तरा है, हमारे लिए कुछ सोचा जाए, ताकि हमारे यहाँ के MLA साहब हैं, मियां अल्ताफ़ साहब हैं, और DC साहब, SDM साहब से हमारी गुजारिश है कि हमारे लिए कुछ ना कुछ सोचा जाए। यहाँ से आगे आपके मकान ये देखो बिल्कुल करीब दिख रहे हैं। हमारे मकान सर ये दिख रहे हैं, बिल्कुल करीब में है। सामने हमारे मकान है, आगे हमारा खान माला भी सामने है, सब कुछ सामने है सर। यहाँ पे स्लाइड पहुंची है, जिसमें कोठा भी एक ये बिल्कुल स्लाइड के नीचे हुए, 2 कोठे स्लाइड के नीचे आए हैं बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम, मैं शबीर अहमद ख़ान रामवाड़ी से बात कर रहा हूँ। खान महल्ले में इस वक्त देखो नई नई स्लाइट आई है। आज 21 फरवरी है, तो यहाँ लगभग 3:30 बजे ये स्लाइट आई। तो यहाँ पर आगे देखा जाए तो 22 कुंबा यहाँ पर मुश्तरका है, जिसमें अभी तक देखा जाए तो लगभग 150 के आसपास अफराद इस कुंबे में रहते हैं। और यहाँ पर बहुत ख़तरा है, बिल्कुल करीब है। अगर देखा जाए तो 50 फुट की दूरी पर इस वक्त मकानों से खाली 50 फुट दूर स्लाइट जो आई है। यहाँ पर सामने मकान है और ये सामने स्लाइट है। यहाँ देखा जाए तो बिल्कुल करीब में इस वक्त मकान है, खान महल्ला। और यहाँ पर देखा जाए तो ये स्लाइट है। कितनी बड़ी स्लाइट आई है, जिसमें देखा जाए तो अगर ये मकानों के बिल्कुल करीब तो एक मकान भी नहीं बच सकता था, लेकिन अल्लाह का शुक्र हुआ कि यहीं आकर रुक गई कुछ 50 फुट दूरी पर। अभी हम हुकाम से गुजारिश करते हैं कि इस कुंबे को अगर कहीं से कोई कहीं 4-5 मरले ज़मीन के मिल जाएं तो ये 3-4 महीने वहीं गुजारें, ताकि इससे बच सकें। क्योंकि यहाँ पर बहुत ख़तरा हमेशा रहता है, रात को बच्चे सोते नहीं और सब भी ऐसे ही होशियार रहते हैं कब स्लाइट आएगी। मगर अभी तक पहले भी एक बार हम निकले, यहाँ पर मिडल स्कूल में पहुँचे और वहाँ पर कोई इंतज़ामात हमारे लिए कुछ ख़ास नहीं किया। बच्चे ऐसे सर्दी में बैठते रहे और फिर सुबह हमें फिर वहाँ से शिफ्ट होना पड़ा यहीं। और यहाँ पर देखा जाए तो ये अभी अभी स्लाइड जो आई है, तो हमारे लिए कुछ ऐसा इंतज़ाम किया जाए जिसमें हमारी जान और माल सब बच सकें।